देखो, इधर देखो बाबा की तरफ, उधर बैठो, आपकी पिक्चर बनाई। क्या निकाल रहे हो? बॉल। बॉल है? चलती है? चला के दिखाओ। ये तो चली ही नहीं। रुको, ऐसे नीचे मारो जोर से इसको। इधर मारो, इधर इधर मारो। वाओ, कितनी प्यारी लाइट है। ओ देखो पीछे डाई। हाँ चलो इधर बैठो, आपकी पिक्चर बनाऊँ। चेयर पे बैठो इधर बेटा, इधर आओ ना। हाँ चलो इधर बैठो चेयर पे। इधर देखो बाबा की तरफ, स्माइल करो। फ्लाई। शाबाश। चलाओ अब इनसे खेल के बताओ हमदान कैसे खेलता है इनसे। वो ये भी थी इसके ऊपर है। शाबाश। वाओ, चलो खेलो खेलो, शाबाश। कितनी जान इसका के माशाल्लाह लाख रोने। हाँ, नाम भी बताओ इनके। काय। कौन सी कार है ये? ब्लू काय। ये फार्मूला कार है, इसे कहते हैं फार्मूला कार। ए फार्मूला काय। हाँ ऐसे डंप काय की बात की। अच्छा, और आगे खेलो। ट्रक। सुपर ट्रक है ये कौन सा ट्रक है? ऐसे जैसे ये भागता। इसका क्या नाम है ट्रक का? नाम तो बताओ। ट्रक। ये कार ट्रक है, इसके अंदर कारें लोड करके लेके जाते हैं। चलो अब आगे। इसकी अंडों काय लोट काय की डांटे। हाँ ठीक है, अब अगला खिलौना कौन सा है? अगला खिलौना बताओ। जीप। वाओ, ये कितनी बड़ी जीप है, यहाँ रखो, चेयर के ऊपर रख के मत दिखाओ। वाओ, ये क्या लगा इस पे, ये वाइट कलर का? ये वाइट कलर ये का। क्या लगा ये? ये वाइट कलर का। इसको उतार दो बेटा, ये बुरा लग रहा है। क्या है ये? उतार दो इसको। नहीं। चलो ये चला के दिखाओ, ये कैसे चलती है। पीछे पीछे चलाओ ना, बाबा के पास में लेके आओ, पीछे चलाओ ऐसे। हुई, शाबाश। एक और चाहिए रमदान के पास, इधर रखो उसके साथ। हाँ इधर रख दो, दो चेयर होगी। चला इधर। कुर्सी भी। टेबल भी है? हाँ वो देख लिया मैंने। चलो अब अगला खिलौना दिखाओ कौन सा है। उधर ही बैठो ना, उधर बैठ के दिखाओ। ये कार है? कलर भी बताया करो ना, कौन सा कलर है ये? ग्रीन। शाबाश। ग्रीन कलर का कार। ये भी चला के दिखाओ। वाओ, ये किधर चली गई? फार्मूला कार। ये रेसिंग कार है। ये रेसिंग ओह कार। नो, तो गिर गई। ऐसे जंप करती है? ओह वाओ, ऐसे टूट जाएगी बेटा। ये ऐसे डंप करती है। अच्छा चलो अब वो आगे दिखाओ, आगे कौन सी खिलौने? इसको उधर ही खड़ा कर दो। प्राडो, प्राडो कार। प्राडो, प्राडो कार। हाँ शाबाश, राम राम से चलाओ। ये अंदर कौन बैठा है इसके? इसके अंदर छोटी छोटी मोल्लो बैठी।
मोटू पतलू बैठे हैं इसके अंदर। मोटू पतलू बैठे इसके अंदर। तो बाबा ठीक है। राडर के काय तलती। इसकी इधर से लाइट की तलती। हाँ ठीक है, सही है। और आगे चलो। इधर से लाइट भी तलती। ठीक है। वाओ, ये कितनी बड़ी बाइक है। वाओ, ये घुमा के बाबा दिखाओ। ने दिया। हाँ ठीक है, अच्छी है, ये तो बड़ी जबरदस्त है। चला के दिखाओ। वाओ, इसके ऊपर चलाए, यहाँ पे चला के देखते हैं। ऐसे इधर चला के लाओ इसके ऊपर। इसकी बाइक। ये एक व्हील पे भी चलती है, देखो। बूम बूम बूम। चला के दिखाओ। ओ नो, ये तो इसके कितने सारे टायर हैं। कितने टायर हैं ये देखो। 1 2 3 4। ये तो 4 है। 4 टायर हैं ये तो। ये उतार दो ना, ये गंदा लग रहा है स्टिकर। इसको उतार दो। ये गंदा लग रहा है। तो इसको उतार दो ना आप, ये अच्छा नहीं लग रहा। बाबा ये गंदा स्टिकर। हाँ अच्छा, चलो लाइला सुनाओ एक दफा बाबा को। लाइला। आगे। इल्लल्ला। आगे। मोहम्मद। मोहम्मदुर रसूलुल्लाह। शाबाश। एक दफा फिर सुनाओ। फिर सुनाओ लाइला एक दफा। इल्लल्ला। लाइला। लाइला। इल्लल्लाह। मोहम्मदुर। बस बेटा पूरी तो सुनाओ ना। बाबा